अस्सलाम वालेकुम नाजरीन आजकल के दौर में साइंस और टेक्नोलॉजी का बहुत अहम किरदार है और ख़ासकर कंप्यूटर साइंस और इंटरनेट के बग़ैर तो आजकल तकरीबन हर काम नामुमकिन लगता है जब शुरू शुरू में कंप्यूटर बन गया तो ये एक अनोखा कारनामा था और किसी को नहीं लग रहा था कि आने वाले वक्तों में कंप्यूटर की अहमियत इतनी ज़्यादा होगी फिर जब इंटरनेट चलना शुरू हुआ तो भी अक्सर लोग इसको इतनी ज़्यादा अहमियत नहीं दे रहे थे लेकिन फिर वक्त के साथ आहिस्ता आहिस्ता लोगों को इसके इस्तेमाल के फ़वाद मालूम होते गए और इसकी अहमियत भी बढ़ गई वक्त के साथ साथ इंटरनेट के नए नए टूल्स और एप्लीकेशन मुतारफ़ होते गए और लोग इससे मुस्तद होना शुरू हुए इंटरनेट की दुनिया में छठ जी एक ऐसी ईजाद है जिसने ईजाद होते ही पूरी दुनिया को अपने पीछे लगा दिया पिछले साल यानी तीस नवम्बर दो को एक अमरीकी कंपनी ओपन ए ने छठ जी का ऐलान किया ए आई ओपन ए आई और चेट जी पी टी क्या है इस बारे में हम अपने नाजरन को इस वीडियो में मुकम्मल तफसी से आगाह करेंगे वीडियो को आखिर तक देखिए और कमेंट में अपनी कीमती राय से ज़रूर आगाह करें वीडियो को लाइक और चैनल को भी सब्सक्राइब करें ताकि हमारी हर नए आने वाली वीडियो से आप बरव्त आगाह हो सकें। ए आई का मतलब है आर्टिफल इंटेलिजेंस यानी मसनू जहानतानत बुनियादी तौर पर दो तरह की है एक होता है कुदरतीहानत और दूसरा मसनू जहानत कुदरती जहानत वो जहानत या काबिलियत होती है जो कुदरती तौर पर इंसानों और जानवरों में पाई जाती है जिसके ज़रिए वो अपने इर्द गिर्द के माहौल का इद्राक करते हैं मिसाल के तौर पर इंसान अपने इर्द गिर्द की चीज़ों से सीखता है और इसके फवायद या नुकसान को देखते हुए और अपनी ज़हनीत को इस्तेमाल करते हुए कोई बेहतर फैसला करता है जैसा कि कौन सा चीज़ किस तरह करना है या किस सवाल का क्या जवाब देना है वगैरह जबकि दूसरा होता है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस यानी मसनू जहानत यानी आसान अल्फाज में मशीन या सॉफ्टवेयर की जहानत मनू जहानत कंप्यूटर साइंस का एक शोबा है जिसमें इंसान कंप्यूटर सॉफ्टवेयर या मशीनों को ऐसी सलाहियत देते हैं कि वो मालूम का तजिया करके सूरत हाल के मुताबिक ख़ुद से बेहतरीन फैसला कर सकें यानी किसी मशीन या कम्प्यूटर सॉफ्टवेयर में ऐसा डेटा डाला जाता है जहाँ पर अगर उस मशीन या सॉफ्टवेयर से किसी काम का पूछा जाए तो वो अपने अंदर पहले से डाली हुई डेटा के मुताबिक कोई बेहतर फैसला कर सकें मिसाल के तौर तो पर एक रोबोटिक गाड़ी है रोबोट उस गाड़ी को खुद से तो नहीं चला सकता लेकिन उस गाड़ी को बनाते वक्त उसमें मौजूद रोबोट में इतना डेटा ज़रूर डाला जाता है कि वो गाड़ी को सही तरीके से चलाने के काबिल हो जाए फिर अगर आप उस गाड़ी में कहीं जाना चाहते हैं तो आप रोबोट को हिदायत देते हैं और वो आपके दिए गए हिदायत के मुताबिक फ़ैसला करता है कि आपको कहाँ जाना है और किस रोड से जाना है ये सब कुछ असल में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस यानी रोबोट के मसनू जहानत का कमाल होता है या मिसाल के तौर पर गूगल पर जब आप एक लफ्ज़ सर्च करते हैं तो गूगल आपको बहुत सारी चीज़ें रिकमेंड करता है यानी गूगल की मसनू जहानत ये समझ जाता है कि आप किस चीज़ की तलाश में हैं इस तरह वो आपको हर वो चीज़ रिकमेंड करता है जिससे जुड़ी किसी चीज़ का आप गूगल पर सर्च करते हैं मिसाल के तौर पर आप गूगल पर कोई लफ्ज़ सर्च करते हैं मसल मैंने शॉपिंग करनी है तो मैं गूगल में लिखता हूँ शॉपिंग तो गूगल मुझे शॉपिंग से मुतालिक सब चीज़ें दिखाता है जैसे आ, ये देखें ऑनलाइन शॉपिंग की वेबसाइट्स शॉपिंग विकीपीडिया शॉपिंग से मुल्लिक तस्वीर गूगल मैप्स पर मौजूद मेरे करीब तरीन शॉपिंग सेंटर वगैरह बिल्कुल इसी तरह सीरी हो गया जिससे आप कोई सवाल पूछो तो आपको जवाब देगा या सेल्फ ड्राइविंग कार्स यानी खुद से चलने वाली गाड़ियाँ मसला वेमो या दूसरे क्रिएटिव टूल्स मसल आर्ट ए या चेट जी वगैरह इसी तरह अमेजोन यूट्यूब और नेटफ्लिक्स पर भी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का इस्तेमाल होता है पज़रीन ओपन ए एक अमरीकी मसनू जहानत की तहकीकी लिबार्ट्री है जो गैर मुनाफ़ा बख्श ओपन ए आई इन और उसकी जेली कॉरपोरेशन ओपन ए आई लिमिटेड पार्टनरशिप पर मुश्तमिल है उन्होंने सबसे पहले चेट जी पी टी बनाकर तीस नवंबर दो हज़ार बाईस को उसको पब्लिक करने का ऐलान किया चेट जी पी टी जैसा कि नाम से जाहिर है यानी चेट जनरेटिव प्री ट्रेंड ट्रांसफार्मर मसनू जहारत पर मुश्तम एक चेट बोट है जो आमतौर पर इंसानों की जबान को समझते हुए उसके मुताबिक जवाब देता है यानी आप चेट जी से कोई भी सवाल पूछो तो आपको आपके सवाल का जवाब मिल जाएगा ये एक बहुत अहम और दोरे जदीद के एन मुताबिक टेक्नोलॉजी है जो इंसानों के लिए बहुत मुफीद साबित हो सकता है चेट जी के बाद कई बड़ी कंपनीियों ने अपनी ए आई चैट बोर्ड का ऐलान किया जैसा कि माइक्रोसॉफ्ट ने बिंग ए आई गूगल ने गूगल बॉड स्नैपचैट ने माई ए और इसके अलावा कई कंपनियों ने आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की बुनियाद पर अपने चैट बोर्ड डिवेलप कर दिए आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के कई फवाद और नुकसान भी हैं मिसाल के तौर पर ए के ज़रिए हम किसी भी तस्वीर को चंद सेकंड में एडिट कर सकते हैं जिसके लिए पहले एडॉप फोटोशॉप में घंटों लगते थे अब वो ए के जरिए चंद सेकंडों में एडिट होती है ए के ज़रिए हम जबानों का तर्जुमा भी कर सकते हैं ए के ज़रिए हम थ्री एनिमेशन भी क्रिएट कर सकते हैं पेंटिंग बना सकते हैं मुख्तलि किस्म के मवाद के लिए स्क्रिप्ट लिख सकते हैं तहम ए आई को फौरन और इतनी जल्दी में आम करने के बारे में कुछ लोगों ने तशवीश भी जाहिर की है कई लोगों ने इसके नुकसान भी जाहिर किए हैं मसलन ए आई के इस्तेमाल से बड़े पैमाने पर बेरोज़गारी हो सकती है क्योंकि वो काम जो अब इंसान करते हैं वो फिर मशीनों से लिया जाएगा मिसाल के तौर पर ट्रांसलेटर डिज़ाइनर अकाउंटेंट्स और ग्राफिक डिज़ाइनर वगैरह इसी तरह जैसा कि हम इस वीडियो में पहले भी बता चुके हैं की मसनू जहानत को ट्रेन करने के लिए इसमें बहुत सारा डेटा इंटरनेट से जमा करके डाला जाता है जिसमें अक्सर मजहबी जिनसी नस्ली और दीगर माशरतीवामल से मुतलिक भी हो सकते हैं और अगर उसकी तस्खीख नहीं की गई तो इसका इस्तेमाल बहुत नुकसानदेह साबित हो सकता है इसके अलावा प्राइवेसी और सिक्योरिटी से मुतलिक डेटा जो ए आई टूल्स जैसे चेट जी पी टी वगैरह जमा करते हैं और बाद में दूसरे कंपनीियों के साथ भी शेयर करते हैं जिसमें बहुत हसास मालूम भी हो सकते हैं और उसका गलत इस्तेमाल भी किया जा सकता है ए आई के इस्तेमाल से गलत मालूम और फेक न्यूज़ की पैराव आम हो सकती है ए आई का कोई एहतसाब यानी कोई अकाउंटेबिलिटी नहीं मसला ए आई टूल अगर किसी सवाल का कोई जवाब देता है या किसी के लिए कोई कॉन्टेंट लिखता है तो किसी को कोई पता नहीं कि ये ए आई ने कहाँ से जनरेट किया और ये कितना सही है और कितना गलत या इसकी ग़लती को कैसे रोका जाए समाजी असर मसला जॉब मार्केट जहनी सेहत या किसी यूजर का आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पर जरूरत से ज़्यादा अहतमाद जिसकी वजह से उसमें खुद से फैसले की हिम्मत नहीं होती बल्कि वो ए आई पर डिपेंडेंट यानी मुनसर बन जाता है यानी ए आई का ग़ुलाम बन जाता है कई माहरीन आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को इतनी जल्दी में पब्लिक करने को असलहे की जंग से ज़्यादा खतरनाक समझते हैं मिसाल के तौर तो पर एलान मस्क जो दुनिया के अमीर तरीन इंसान है एलान मस्क के मुताबिक आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के टेस्ट को थोड़ा लंबा करना चाहिए और इसकी डेवलपमेंट को थोड़ा स्लो करना चाहिए ताकि इसके जो गलतियां हैं उसको निकाल सकें क्योंकि ये न्यूक्लियर जंग से भी ज़्यादा ख़तरनाक है ताहम इन सब नुकसान के होते हुए चेट जी को इतनी शहरत हासिल हुई कि इसने सिर्फ पाँच दिन में एक मिलियन यूज़र क्रॉस कर लिए इसके मुकाबले में दूसरे एप्प्लीशन मसला नेटफ्लिक्स ने साढ़े तीन साल में स्पॉटीफाई ने पाँच महीनों में इंस्टाग्राम ने दो महीनों और फेसबुक ने दस महीनों में दस लाख यूज़र क्रॉस कर लिए चैट जीपीटी सितंबर 2021 तक अपडेटेड है यानी सितंबर 2021 तक जितना डेटा इंटरनेट पर मौजूद था वो चैट जीपीटी के पास है ताहम इसके बाद के किसी भी वाक्य के बारे में अगर पूछा जाए तो चैट जी कोई जवाब नहीं दे पाता मसलन मैं आज यानी अगस्त दो में चैट जी से ये सवाल पूछता हूँ कि पाकिस्तान का मौजूदा वजे कौन है तो उसके पास ये डेटा नहीं इसके मुकाबले में गूगल बार्ड ज्यादा डेवलप्ड है और उन्होंने इस बारे में मुझे सही जवाब भी दिया है इसके अलावा चैट जी ये भी मान रहा है या उसके मालूम इनअ्योरेट यानी गलत भी हो सकते हैं इसी तरह गूगल बार्ड भी एक्सपेरिमेंटल यानी तजर्बाती स्टेज पर है और बार्ड ने भी ये लिखा है कि यहाँ पर महदूद डेटा है और गलती भी हो सकती है इसी तरह माइक्रोसॉफ्ट भी बिग वि फोर के साथ इस वक्त फ्री दे रहे हैं जबकि आमतौर पर चेट जी पी टी फ्री है और चेट जी पी टी फोर पॉइंटर पी महीना के हिसाब से पेड वर्जन है जिसमे आपको प्रीमियम मेम्बर के तमाम मराहत मिल जाते हैं नाजरीन आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के बारे में हमारे आज की वीडियो अपने खिताब को पहुँचती है आज की वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट में अपनी कीमती राय से ज़रूर आगाह करें अगली वीडियो में आपके साथ इन हाजिर होंगा तब तक के लिए इजाज़त चाहता हूँ खुदा हाफिज़